हेलो फ्रेंड, आज मैं अपने गांव देवा पार्क के दक्षिण साइड में बहुतिया ताल है, वहां पर आया हूं। यहाँ पर देखेंगे कमल का फूल बहुत ज़्यादा संख्या में है और बहुत बड़ा ताल है। यहाँ का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत है। इस बार कमल का फूल कुछ ज़्यादा ही खिला है क्योंकि पिछली बार बारिश हुआ था तो पानी भरपूर मात्रा में है, तो यहाँ पर कमल का फूल बहुत ज़्यादा संख्या में है। तो आप लोग भी देखिए, काफ़ी अच्छा नज़ारा है। अभी मैं इसको फूल को तोड़ने की कोशिश करूँगा और फिर आप लोगों को दिखाऊँगा।